हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापा जी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों आज आपके लिए Redmi A2 फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों आज के टॉपिक में हम आपको बताएंगे कॉलिंग साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम सॉल्व। सिंपली दोस्तों आपको इनकमिंग कॉल में जो रिंगटोन आती है और उसमें आपको साउंड सही नहीं मिल पा रहा है, तो उस साउंड को आप कैसे इनेबल करेंगे और उससे आप कैसे ठीक करेंगे। तो वीडियो पे बने रहिएगा और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए दोस्तों। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सेटिंग ओपन करेंगे, देन दोस्तों सेटिंग ओपन करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ जाएंगे हम साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे। तो सिंपली इसको टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ आपको पहले जैसे कि रिंगटोन वाला ऑप्शन हो रहा है सेकंड, तो इसको आपको पूरा फुल कर देना है। जैसे कि दोस्तों यह बंद रहता है तो आपके फ़ोन में साउंड नहीं आ पाएगा। और अगर दोस्तों इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो रही है तो सिंपली आप अपने फ़ोन को एक बार फ्लाइट मोड पे डाल के ऑन ऑफ कर सकते हैं। आप अपने फ़ोन को स्विच ऑन करने के बाद आपके फ़ोन में यह प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में यह सेटअप कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।